हेलो फ्यूचर डॉक्टर। तो कैसे हैं आप लोग। मैं हूं अंकित कुमार, मेडिकल स्टूडेंट, और आप देख रहे हैं बायोलॉजी सीरीज का एपिसोड नंबर 8। तो आज हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड स्कल्टेशन। आज हम सीखेंगे कि स्टेथोस्कोप से हार्ट के साउंड को कैसे सुनी जाती है, यानी कि हार्ट साउंड स्कल्टेशन। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि स्कल्टेशन होता क्या है। स्कल्टेशन का मतलब होता है किसी भी बॉडी के पार्ट्स के साउंड्स को सुनना, यानी कि हार्ट साउंड स्कल्टेशन का मतलब होता है कि स्टेथोस्कोप से हार्ट के बीट और वाल्व की साउंड्स को सुनना। इससे हम पता लगाते हैं कि हार्ट के वाल्व सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं, कोई मरमर तो नहीं है और हार्ट सही तरीके से पंप तो कर रहा है। नॉर्मल हार्ट के दो मेन साउंड्स होते हैं, जो S1 है यानी कि लब और S2 है यानी कि डब। हार्ट साउंड स्कल्टेशन को सुनने के लिए 5 मेन पॉइंट्स होते हैं, जिसका ट्रिक होता है F2 मेन, APE टू मेन। ए से होता है एओर्टिक, जो सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। पी से होता है पल्मोनरी, जो सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। ई से होता है एप्स पॉइंट, जो थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। एम से है मित्रल, जो फिफ्थ मिड क्लेविकल फेन में होता है। तो ये थी ट्रिक हार्ट साउंड स्कल्टेशन के साउंड्स को सुनने के लिए।